कैलिफोर्निया के लॉस एंजलिस की वाइल्ड फायर अब तक 10 लोगों की जान और 2 लाख लोगों को अपना घर छोड़ने में मजबूर कर चुकी है। पिछली वीडियो में हमने देखा था कि कैसे ड्राई सेंटा विंड इस आग को फैलने में मदद कर रही हैं। आज 2 और जियोग्राफिकल कंडीशंस जानेंगे जिनकी वजह से ये आग कंट्रोल में नहीं आ रही है। पहला है रेनफॉल। कैलिफोर्निया के बहुत सारे हिस्सों में जुलाई के बाद बारिश बिल्कुल नहीं हुई, जबकि आधा रेनी सीजन गुजर चुका है। इसके पीछे रीजन है क्लाइमेट चेंज। अब रेनफॉल ना होने की वजह से वहाँ की वेजिटेशन बहुत ज्यादा ड्राई हो गई, जिससे वो जल्दी आग पकड़ रही है। दूसरा रीजन है कि पिछले टाइम के कंपैरिजन में कैलिफोर्निया में 2024 में बहुत ज्यादा गर्मी पड़ी है। अब इस गर्मी का भी हाथ है वेजिटेशन को ड्राई करने में। तो ड्राई सेंटा विंड्स, नो रेन एंड एक्सेसिव हीट वो 3 कारण हैं जिनकी वजह से ये आग इतना ज्यादा फैल रही है।